भाई मैं कुछ गाड़ी का काम करवाने आया था एक वर्कशॉप में। वहाँ मैंने देखा ये महिंद्रा का एम हॉक इंजन, ये है इंजन का हेड, ठीक है। और ये है अपने पास गैस्केट, और ठीक इसके बगल में ये हमारे पास आ जाती है पैकिंग, जो स्टिकी चौकी साइड में लगेगी। और ये है कैमशाफ्ट जो कि हेड के ऊपर लगेगी, देख सकते हैं आप। और ये जो भी ये हेड और ये कैम शाफ्ट है, ये सेकंड हैंड है, ये न्यू परचेज़ नहीं है, ये सेकंड हैंड कहीं से अरेंज करवाया गया है, वहाँ का है। और ये गाड़ी आप देखो अंदर से पूरी खोखली हो रखी है, इसका इंजन निकाल लिया गया है, जो कि अभी आप देख ही रहे हो काम बन रहा है उसका भी। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका पुराना वाला इंजन, जो कि बिल्कुल देखो एकदम काला पड़ चुका है, एकदम ख़त्म हो चुका है बिल्कुल, इसमें जान तक नहीं बची है भाई। बाकी आपने जो भी एम हॉक इंजन देखा, ये 2014 मॉडल स्कॉर्पियो का है।